बांग्लादेश मुस्लिम दी के बोलची और हमारे सारे हिंदुस्तान के मुसलमान को कह रहा हूं ये रामदेव का पतंजलि को बहिष्कार करो क्योंकि रामदेव बाबा कल के बोले थे मुसलमान का एक ही काम है नमाज पढ़ लो फिर मर्डर करो दर्शन करो बलात्कार करो खून करो एटा बोले थे काना रामदेव उड़ीसा मुख्यमंत्री के जे छेलटा मर्डर करलो ओटा तोर बाप ताके जी। सुनो, बाबा तुमको कह रहा कर हिंदुस्तान में दिखा दो कौन से मौलवी ने एक हजार लड़की से बलात्कार किया और तुम नाम सुन लो राजा रामपाल जेल पर है एक हजार लड़की के साथ बलात्कार के आरोपी बाबा राम रहीम 200 लड़कियों के साथ बलात्कार किया वो भी जेल पे है जिस लड़की को अपना बेटी बोला उसी के साथ बलात्कार किया आरोपी जेल पर है एक मोल भी देखा दो हिंदुस्तान में जिसने एक नहीं दस लड़की से बलात्कार किया ये रामदेव बाबा सोनो तुम भी बलात्कारी हो ये तो मुझे अभी समझ में आ रहा लेकिन तुम हम पे इल्जाम लगा रहे हो कि मुसलमान बलात्कार करते हैं नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह की कसम तुम अगर हमारे बारे में थोड़ा सा स्टडी कर लेते ये बात कहने का तुम्हें अधिकार नहीं होती क्योंकि हम दाढ़ी वाले टोपी वाले हम अल्लाह से पूछते हैं नमाज पढ़ते हैं दिल्ली की बासों पर निर्भया का जो बलात्कार किया गया क्या क्या नाम था कश्मीर में आसिफा बोल के एक लड़की थी छोटी बच्ची उसका बलात्कार किसने की नमाज़ तीनों तीनों नमाज पढ़ लिया फिर मंदिर में पूजा হিন্দু के ফির ও भी यही कहते हो মে कह दो अगर हिम्मत है नहीं हम नहीं कहेंगे যারা বলবে ভারতের সব হিন্দু খারাপ তারা গলত না সবাই নয় আপনা জানা নেই স্বামী বিবেকানন্দের মতো লোক আল্লাহ নবীর প্রশংসা করেছেন জরবুল সুবাহ আল্লাহ কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের মতো মানুষ নবীদের প্রশংসা করেছেন বঙ্কিমচন্দ্র চট্টোপাধ্যায় শরৎচন্দ্র শ্রীরামকৃষ্ণ রাজা রামমোহন রায় এরা সবাই বলেছে পৃথিবীর মধ্যে যদি কেউ মহামানব থাকেন তিনি হচ্ছেন হজরত মোহাম্মদ মুস্তফা সকলে বলুন সাল্লাহ ওই জন্যে ওই জন্যে গর্ব হয় এই হিন্দুস্থানে বাস করছি একটা গরু খারাপ হলে গোটা গোয়ালটা খারাপ হয় না কথাটা ঠিক কি একটা মুসলমান চোর হলে সবাই চোর হয় না ওই যে মুখ্যমন্ত্রীকে একটা सब मीडिया वाला भी के मीडिया वालों हराम खोर रूबिका लिया और हमारे अंजना जी तुम्हारे जुबान से तो एक भी लफ्ज नहीं निकली इतने बड़े एक मिनिस्टर को गोली कर दिया इसीलिए पूरा कम्युनिटी को दाई करेंगे पूरा कम्युनिटी को गाली दोगे नहीं जिसने गलत किया वो गलत है পুরে সমাজ গলত নেই হোসা কোনো মুসলমান যদি খারাপ কাজ করে সেই মুসলমানটা খারাপ পুরো সমাজটা খারাপ নয় আমাদের দেশে যদি কোনো মলবি চুরি করে মোল বিরাচোর না মোল বিটা চোর কথা বলে না মোল বিতা চোর মোল বিরালয় ওটা ওর জাতের দোষ যেমন আপনাদেরকে বুঝিয়ে দিই যারা নামাজি হবে নামাজি কখনো চোর হতে পারে না চোর নামাজি সাজে বলে দিই আপনাকে আপনাকে দেখি আমাদের আমার গ্রাম বড় মসজিদ জম্মার দিনে প্রায় পাঁচ সাত হাজার মুসল্লি হয় একটাই মসজিদ অত বড় গ্রামে তো